Hello, good evening. This is Manish Tyagi, and I welcome you to Library's YouTube channel for another live session. Today's session is brought to you as a patient awareness initiative in collaboration with Philips India. In this session, we have the privilege to host Dr. Uttam Agrawal, a renowned ENT surgeon and sleep medicine expert with many credentials in his field of expertise. Along with his outstanding achievement, he has gained many awards at national and global level. Currently, Dr. Agrawal is the Chief ENT Surgeon and Director at Orange Dental and ENT Care Center at Kolkata. So welcome Dr. Uttam Agrawal, and I thank you for taking out time. To our viewers, snoring is a troubling issue, especially during this stressful time, where many of us are not getting enough sleep. As we all know, good sleep plays an important role in the overall health of each and every individual. Sometimes you may snore as well, and it may be occasional or habitual, which may even cause restless sleep or frequent headaches. Snoring may not look like a huge issue initially, but it is mentioned that it could have severe long-term health impacts. Thus, to combat this issue, we need knowledge from medical professionals like Dr. Uttam Agrawal, who is here to help us with his expert advice. During the next few minutes, Dr. Uttam will be talking about snoring and all the concerned issues as well. My request to our viewers who have tuned in, please feel free to ask your questions in the comment section and we will take them later. Over to you, Doctor. Thank you, Manish. And at the very outset, I would like to thank Team Philips India for this wonderful campaign which they are doing for the snoring awareness. Very thank to Liberate team for this platform, and thank you for all the viewers who have joined in, who have tuned in, and I'm sure next 15 minutes or 20 minutes of our interaction would be fruitful to each and every one of us. A very good afternoon, and with this I would like to start my presentation with a very common few myths and facts about the snoring and sleep apnea that will give you an insight about the whole disease, and from there, once we have the basic idea, we can take the questions from all our participants. So I'm just sharing my screen. I hope you can see my screen. Yes, sir, we can see your screen. All right. So let us start. Snoring, the question which comes to our mind is whether it is a nuisance or is it actually a health risk. So this is a very common scenario what we see in many families. The husband snoring or the wife snoring and the other bed partner, crumbling in the night, and we all call it just as a nuisance. But in fact, it is a serious health concern. So before we go into the deeper of it, we should understand the basic anatomy of our airway, our upper airway, which starts from our mouth and from the nose, and it ends with our voice box. So this whole red area is our upper airway, which includes our nose and the nasal cavity and the nasopharynx, and it also includes our oral cavity, the palate, the soft palate, and the tongue base. So this all constitute the upper airway, and this is the most vulnerable area where the patient, this area gets collapsed, it gets narrows, leading to the sound of snoring and sleep apnea. So what happens normally in normal breathing? This is the passage from the nose going into the airway, and this is a passage from the mouth going into the airway, and this is a pattern. We call it a normal breathing. Okay, but in cases of snoring or in cases of obstructive sleep apnea, I will tell you what is exactly the obstructive sleep apnea. So here what we see, the palate is going behind and it is touching the posterior part or the behind part of our throat, making it completely choked. So there is no passage of the airway, leading to fragmentation of the sleep, and the patient wakes up with a gruntling sound. So in snoring, mainly this airway becomes very narrow. It doesn't become completely blocked. The more narrower is the airway, more is the speed of the airway air which flows through it, and that leads to the more pressure, and that leads to more snoring. At times, the tissue becomes so flabby, it becomes so relaxed, it falls into the posterior part of the airway, making it completely choked or blocked. So if you see this video, this will give us an insight about the whole process of how the patient snores or how the patient goes into the sleep apnea. Just watch it very carefully. This gentleman is elderly, is sleeping supine, and now
He's gasping for the breath, and there is a micro arousals where the brain gives a signal to the body to wake up, and he goes back to the sleep again, and the whole process repeats hundreds of times in the whole night. So if you do an animation of this whole thing, so we see this is the airway, this is the upper airway, the air is flowing well into the lungs and it's breathing out well from the mouth. Wonderful till now. And now suddenly the airway gets blocked. The tongue falls back. There is no passage of airway. Brains become hyperstimulated and there's a microarousals followed by, fragmentation of the sleep and waking up. This fragmentation is the whole story about sleep apnea. So what it ends to, what it leads to. So it leads to multiple symptoms. It may lead to daytime fatigue, excessive sleepiness. Patients become very lethargic. They don't want to do workout. They become overweight. This may lead to depression and irritability, poor sleep quality, morning headaches, poor concentration. And in the night, the bed partner may complain the patient has got a kind of witness apnea, the way they can see the patient is not snoring and there's a sudden silence followed by a loud bluntling sound, and the patient wakes up again. The patient may feel a sensation of choking in the night. They may have daytime symptoms of oversleepiness and so on. So what are the long-term consequences if this is untreated? Multiple. I mean, I must tell this is one of the most lethal diseases if not if left untreated. So over a period of time, this may cause a lot of small time symptoms like daytime fatigue and work-related accidents. It may be an occupational accident. It may be a road traffic accidents, and in long term, it will cause cardiovascular problems. So almost 80% of the heart disease can be linked with the sleep apnea. It can lead to neurological problems like memory loss, irritability, cognitive disorders, behavioral changes. It can cause stroke. It can cause congestive heart failures, and the list is very long. If left untreated. So according to one survey, it has been shown that 76% of the heart disease patients suffer from OSA in one form or other. And so what we normally do, we ask the patient to, go for this form. This we give a questionnaire to all our patients, and we ask them to tick each point. And for each, 8 parameters, there is 1 point. And if they say yes, we add 1 point. If they say no, there is 0 point. And anybody who's got a score of more than 5 has got a very high risk of suffering from obstructive sleep apnea. So this is basically in a nutshell what the patients look like, what is sleep apnea and what is snoring in gist. So over to Manish. If you have any questions related to this, you can put. Before we proceed to questions, sir, हमारे कुछ viewers हिंदी में भी questions कर रहे हैं, but उनके लिए आप ये सारा slides एक बारी आप हिंदी में भी summarize कर देंगे? अच्छा, आई विल जस्ट मैं बहुत ब्रीफली समराइज कर देता हूं. तो स्नोरिंग के में स्नोरिंग स्लीप एपनिया, इस दो बीमारी के बारे में हम बात कर रहे हैं, जहां पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो हम अपने कन्वर्सेशन में बोलेंगे कि अपर एयरवे. तो ये अपर एयरवे होता क्या है? तो ये अपर एयरवे स्टार्ट होती है हमारी नाक और मुंह से और खत्म होती है हमारी वॉइस बॉक्स में. यहाँ तक ये पूरा एरिया को हम लोग अपर एयरवे बोलते हैं. तो ये अपर एयरवे में हमारी तालू आता है और जो एक हल्का सा मांस झूल रहा होता है तालू से, वो आता है. टॉन्सिल्स आती है, हमारा नाक आता है, हमारे नाक का हड्डी आती है और नाक के पीछे के जो सॉफ्ट टिश्यूज हैं वो आते हैं. तो ये एरिया बहुत वल्नरेबल होता है, बहुत इजी टू कोलैप्स होता है, आराम से ब्लॉक हो जाता है. इस कारण से हमें स्नोरिंग होती है या फिर स्लीप एपनिया होता है. तो स्नोरिंग वाले पेशेंट में ये एरिया बहुत नैरो हो जाता है लेकिन बंद नहीं होती है, और स्लीप एपनिया वाले पेशेंट में ये एरिया पूरी कोलैप्स हो जाती है, बंद हो जाती है और पेशेंट सांस ले नहीं पाता है, जिससे कि ब्रेन ओवर स्टिमुलेट हो जाता है, वो कुछ सेकंड के लिए उठ जाता है नींद में ही, एंड अगेन यू गो बैक टू नॉर्मल स्लीप. तो ये प्रोसेस हमारे साथ कई बार होते हैं, इसके कारण हमें अच्छी क्वालिटी स्लीप नहीं मिलती है. हम अगर 8 घंटा सो भी रहे हैं, हमारी स्लीप कितनी बार टूटी है और माइक्रो अराउजल्स हुआ है, इस कारण से हमें सुबह उठने के बाद टायर्डनेस फील होती है, मॉर्निंग हेडेक्स लगता है, हम लेथार्जिक फील करते हैं, हमें दिन में नींद आती है, हम एट वर्क एट व्हील्स सो जाते हैं, वर्क रिलेटेड प्रॉब्लम होती है. तो ये एक नॉर्मल इंसान का एयरवे है जहाँ पे सांस आराम से जा रहा है और पेशेंट का एयरवे बिल्कुल खुला हुआ है, यू कैन सी द पिंक पॉइंट. लेकिन यहाँ पे वो तालू गिर गया है, जीभ पीछे गिर गई है, एयरवे बंद हो गया है और इसे हम ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया बोलते हैं. तो ये एक वीडियो था जिसको हमने ऑलरेडी देख चुके हैं. एंड सो दिस इज ये क्या करता है, अगर हम इसको छोड़ देते हैं तो उसके क्या क्या सिम्टम्स होते हैं. तो सिम्टम्स को अगर हम डिवाइड करें तो 2 भाग में सिम्टम डिवाइड कर सकते हैं, डे टाइम सिम्टम्स एंड नाइट टाइम सिम्टम्स. नाइट टाइम्स में मोस्ट इंपॉर्टेंट सिम्टम इज स्नोरिंग. तो स्लीप एपनिया के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सिम्टम इज लाउड एंड रेगुलर स्नोरिंग.
तो अगर कोई इंसान कभी कभी स्नोर करता है, ओकेजनल स्नोर करता है, देन वी कैन कंसीडर एज अ नॉर्मल फिनोमेनन. बट अगर वो कोई इंसान अगर बहुत लाउड स्नोर कर रहा है और रेगुलर कर रहा है, तो वो हमारे लिए डेफिनेटली कहीं ना कहीं एक ब्लॉकेज को संबोधित कर रहा है, जिसे हमें अटेंड करना है. तो ये नाइट में जो सिम्टम्स होते हैं वो स्नोरिंग के अलावा पेशेंट रेस्टलेस स्लीप में होता है, पेशेंट को बार बार पेशाब लगता है, नॉक्चुरिया होता है, पेशेंट्स की वाइफ या पेट पार्टनर कंप्लेन करते हैं कि ये कई बार सांस लेना भूल जाते हैं और अचानक चोक होकर उठ के बैठ जाते हैं. और दिन में इसके कॉन्सिक्वेंसेस के कारण पेशेंट विल फील टायर्ड फील करेगा, लिथार्जिक फील करेगा, काम करने की इच्छा नहीं करेगी, मेमोरी लॉस होगा, और सो मेनी लिस्ट बहुत लंबी है इसकी. और जैसे हम आगे बढ़ते हैं, वी कैन सी इसके सिम्टम्स डे और नाइट में डिवाइड किया गया है. और अगर इसको हम लोग छोड़ देते हैं इस बीमारी को कि नहीं चलो ठीक है, ये कोई खास हमें दिक्कत नहीं दे रही है, तो इसके लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस बहुत ही लिथल है, बहुत ही खतरनाक है, जो कि हमारे हार्ट को अटैक कर सकता है, हमारे स्ट्रोक ला सकता है, हमारे मेमोरी लॉस करा सकता है, हमारे बिहेवियर में चेंज लेके आ सकता है. और लिस्ट जितने दिन तक पेशेंट सफर करता है और इसको अगर जितना दिन तक हम लोग अनट्रीटेड छोड़ देते हैं, लिस्ट उतनी लंबी होती जाती है. ओके, सो ये एक सर्वे था जहाँ पे देखा गया था 76% ऑफ द पेशेंट्स सफर फ्रॉम ओएसए से, जिनका हार्ट की प्रॉब्लम है. और मैक्सिमम पेशेंट को हम बोलते हैं कि आप ये 8 पैरामीटर्स में चूज कीजिए कि आप में क्या क्या पॉजिटिव है. और ये एक अच्छा एक क्वेश्चनर है, एक मार्कर जो हम अपने सारे पेशेंट्स को देते हैं जानने के लिए कि क्या इनमें रिस्क है. तो अगर किसी पेशेंट में 5 सिम्टम्स है, 5 पॉइंट्स है पॉजिटिव, तो हम ऑलमोस्ट श्योर होकर बोल सकते हैं कि इनको स्लीप एपनिया है. तो ये एक नटशेल में हमारा स्नोरिंग और स्लीप एपनिया के बारे में था. इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेरी होती है तो आई विल बी हैप्पी टू टेक इट. So, sir, definitely we have got some questions. Right. So, first question which is coming our way, sir, that there is a misconception, or rather there is a myth. एक myth है कि people think snoring is indicative of deep and restful sleep. क्या ये बात सच है? Is that true? Okay. Snoring अगर पेशेंट बहुत स्लीप डिप्राइव्ड हो, समझ लीजिए किसी कारण से आपने 2 या 3 रात सोया नहीं, आपका स्लीप बहुत कॉम्प्रोमाइज हो गया, डिप्राइव्ड हो गया, और वो पेशेंट अगर स्नोर कर रहा है, वी कैन कॉल इट एज अ नॉर्मल स्नोरिंग और प्राइमरी स्नोरिंग. तो अगर ये स्नोरिंग कभी कभार होता है और बहुत लाउड नहीं होता है, हम इसको कैजुअली ले सकते हैं. लेकिन अगर किसी इंसान का स्नोरिंग इतनी तेज है कि अगल बगल वाला डिस्टर्ब हो रहा है, या फिर अगर स्नोरिंग रेगुलर है, तो डेफिनेटली हम ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं इनके अपर एयर में ब्लॉकेज है एंड दैट नीड्स एन अटेंशन. तो अगर कोई इंसान बहुत स्नोर कर रहा है, डोंट टेक इट एज अ लाइट और ए नॉर्मल फेनोमेनन, यू मस्ट गो इनटू द डीप. आपको इसको जाकर जानकारी डॉक्टर से मिलिए, जानकारी लीजिए कि ये वाकई में प्राइमरी स्नोरिंग है या कोई ऐसी स्नोरिंग है जहां पे एक मेडिकल कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं इसके. Sir, we have covered snoring. What is the cause of snoring? Okay. इसका कारण क्या है? Okay, जैसे मैंने अपने स्लाइड में बताया था अपर एयरवे के बारे में. सो ये अपर एयरवे था. तो कैन यू सी माय स्लाइड? देख पा रहे हैं? ओके, तो स्नोरिंग की कॉज हमारे नाक से शुरू होके हमारे एयरवे तक जाती है. तो अगर हमें नाक में कोई भी ब्लॉकेज हो, सर अगर हमारी नाक की हड्डी बहुत टेढ़ी है, या नाक में बहुत ज्यादा मांस आ गए हैं जिसको पॉलिप्स बोलते हैं बिकॉज ऑफ एलर्जी, या नाक के टिश्यू बहुत ज्यादा फूल गए हैं, या नाक के पीछे कोई ग्रोथ है, तो हमें स्नोरिंग हो सकती है. नंबर 2, अगर हमारा तलवा बहुत लैक्स हो, लैक्स मीन इतना बल्कि इतना सॉफ्ट हो कि वो आराम से पीछे गिर जा रहा है. तो किन में ये होता है? तो जो पेशेंट बहुत ही ज्यादा मेडिकेशन पे है, या जब बहुत ज्यादा ओबीज है, या जो एक अल्कोहल के इन्फ्लुएंस में है, उनमें ये तलवा बहुत लैक्स होता है और ये पीछे की तरफ गिर सकता है, जो कि सांस की नली को रोक सकता है. या पेशेंट बहुत ओबीज है, जिनमें बहुत ज्यादा मोटापा है, जिनकी जीभ बहुत मोटी है, वो जीभ भी कभी कभार बिकॉज ऑफ ग्रेविटी जब हम सीधा सोते हैं तो पीछे गिर सकती है. तो स्नोरिंग के कॉजेज में आता है अगर नाक में कोई भी अगर हमारे ब्लॉकेज हो, या हमारा एयरवे बहुत कॉम्प्रोमाइज्ड हो. तो एयरवे कॉम्प्रोमाइज होने का कारण हो सकता है कि हमारे टॉन्सिल्स बहुत मोटे हो, हमारा तलवा बहुत मोटा हो, हमारे चिन, ये जॉ बहुत छोटा है. ये कंटेनर और कंटेंट वाला एक थ्योरी होती है जहाँ पे इसको हम लोग बॉक्स बोलते हैं इस जबड़े को, और अंदर वाले टिश्यू को हम लोग कंटेनर बोलते हैं. तो ये कंटेनर और कंटेंट्स में अगर मिसमैच होता है तो तभी सांस की नली कॉम्प्रोमाइज हो सकती है, या फिर हम लोग टिश्यू बहुत ज्यादा रिलैक्स हो. तो ये इस एरिया में अगर हमें कहीं भी जगह कॉम्प्रोमाइज होती है किसी भी कारण से, तो हम स्नोर कर सकते हैं. तो ट्रीटमेंट भी इसी प्रकार होता है कि हमें क्या मिल रहा है और अकॉर्डिंगली वी ट्रीट व्हाट वी आर गेटिंग. Sir, next question that we have is, what are the types of snoring? Snoring कितने प्रकार की होती है and what are their indications? All right.
सी देयर आर नो टाइप्स ऑफ स्नोरिंग. स्नोरिंग का कोई डिफरेंट वैरायटीज नहीं होती है. हाँ, बट स्नोरिंग के डिफरेंट ऑर्गन्स होते हैं जहाँ से हम स्नोर कर सकते हैं. तो अगर किसी इंसान के नाक में ब्लॉकेज है, नाक की ब्लॉकेज भाई चाहे किसी भी कारण से, चाहे वो एडिनॉइड हो बच्चों में, चाहे वो हड्डी टेढ़ी हो, या फिर एलर्जी के कारण मांस फूल गए हो, या पॉलिप्स हो, तो अगर नाक की ब्लॉकेज के कारण स्नोरिंग हो रही है, वी कॉल इट एज नेजल स्नोरिंग. ऑलराइट. सो जिस उसी तरह अगर हम लोग के गले में कोई अगर टॉन्सिल की टिश्यू बहुत बढ़ गई है, या हमारा तलवा बहुत मोटा हो और बहुत लैक्स हो, तो वी कॉल इट थ्रोट बेस्ड और पैलेटल स्नोरिंग. अगर किसी इंसान का स्नोरिंग की आवाज टंग से निकल रही है, टंग से निकल रही है, तो इसका मतलब वो टंग पीछे गिर गई थी. टंग पीछे गिरने के कारण इधर टंग का टिश्यू बहुत ज्यादा बल्की था, पेशेंट बहुत ओबीज है, पेशेंट हैज गॉट अ वेरी थिक नेक, तो उसमें हम लोग बोलेंगे टंग बेस्ड स्नोरिंग. या फिर अपर पार्ट, लोअर पार्ट ऑफ द अपर एयरवे. तो अगर हम लोग यहाँ भी कुछ टिश्यूज होती हैं जिसको बोलते हैं एपिग्लॉटिस, और कुछ एयरवे के टिश्यूज होते हैं जो कि बहुत लैक्स होकर गिर सकते हैं, उसको हम लोग बोल सकते हैं अपर पार्ट ऑफ द लोअर एयरवे स्नोरिंग. तो ये 3-4 वैरायटीज ऑफ स्नोरिंग बोल सकते हैं डिपेंडिंग ऑन द फ्रॉम वेयर द वी आर गेटिंग द साउंड. So based on that, we can classify it as nasal, palatal, tongue, and upper part of the lower part of the upper airway snoring. So we have been getting so many reactions that their partners are really troubled by their snoring. Wife is really troubled by their husband snoring, and vice versa. It can be true also, you know. But what does it mean if a person's snoring is so loud that it can be heard from another room? Okay. So, maximum time the patient are not aware that they are snoring, and they also don't know the consequences of their snoring. It is always the bed partner who are troubled and who bring the patient to us. The doctor, this gentleman is snoring very heavily in the night. इतना जोर स्नोर कर रहे हैं कि अगल बगल वाले सो नहीं सकते, बगल मोहल्ले वाले सो नहीं सकते हैं, इतना तेज भी स्नोरिंग होती है. और मैक्सिमम केसेस में हमें यही इसी तरह की हिस्ट्री मिलती है. तो अगर कोई इंसान इतना तेज खराटे ले रहा है कि इट कैन बी हर्ड फ्रॉम द नेक्स्ट रूम, बगल रूम से सुनाई दे रही है, तो कहीं ना कहीं इनका एयरवे, जैसे मैंने बताया था, ये पूरा प्रिंसिपल हमारे एयरवे पे डिपेंड करता है. तो ये एरिया जितना नैरो होगा उतना ही तेज आवाज होगा, और जितना नैरो होगा उतना ही वो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के नजदीक है, और जितना वो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के नजदीक होगा उतना ही उनमें सिम्टम्स आएंगे. तो अगर वो इंसान बहुत लाउड एंड रेगुलर स्नोरिंग कर रहा है, तो हमें डेफिनेटली ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया को रूल आउट करना चाहिए. उसको रूल आउट करने का तरीका है, वी शुड लुक फॉर अदर सिम्टम्स. क्या उनको दिन में भी बहुत थकावट लगती है, या बहुत टायर्ड फील करते हैं, या बहुत ड्राउजी फील करते हैं, एनर्जेटिक फील नहीं करते हैं, क्या उनकी अंदर में कुछ बिहेवियर चेंजेस आ रहे हैं, इरिटेबिलिटी फील हो रही है, मेमोरी लॉस फील हो रही है, या फिर इनमें वर्क रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम मिल रही है कि पेशेंट का वर्क परफॉर्मेंस इज गोइंग डाउन, बच्चों का वर्क परफॉर्मेंस इज गोइंग डाउन, तो हमें डेफिनेटली डॉक्टर से कंसर्न करना चाहिए टू रूल आउट कि ये खाली स्नोरिंग है या इसके साथ एसोसिएटेड स्लीप एपनिया भी है. So, sir, often snoring is attributed to aging. कि एज के साथ ये फिनोमिना इंक्रीज होता है amongst people. Is that true? Not completely. See, the snoring is something which can be seen. वो छोटे बच्चे, जो 2 साल का बच्चा है, उसमें भी हमें स्नोरिंग के पेशेंट मिलते हैं, और जो 75-80 ईयर्स का वृद्ध इंसान है उसमें भी हमें स्नोरिंग मिलते हैं, लेकिन कारण अलग अलग है. तो एक 2 साल का बच्चा भी स्नोर कर सकता है, और एक 80 साल का वृद्ध आदमी भी स्नोर कर सकता है फॉर डिफरेंट रीजंस. तो एक बच्चे में अगर स्नोरिंग मिलती है, मैक्सिमम टाइम वी अट्रीब्यूट इट बिकॉज ऑफ टॉन्सिल एंड एडिनॉइड. एडिनॉइड भी ग्लैंड होता है नाक के पीछे, ठीक इसी जगह जहाँ पे वो एयरवे को ब्लॉक करता है. तो बच्चों में स्नोरिंग का मेनली कारण होता है या तो सांस की नली ब्लॉक हो गई है, टॉन्सिल बहुत बल्की है, या एडिनॉइड बहुत बल्की है, या फिर बच्चों, द चाइल्ड इज वेरी सिंड्रोमिक, बहुत सारे बनावटी दोष है, पैदाइशी दोष है, जिनका चिन बहुत छोटा है, जीभ बहुत मोटी है, उनमें स्नोरिंग मिल सकती है. ऑन कॉन्ट्रेरी, एजेड पेशेंट में अगर स्नोरिंग मिलती है तो ये कारण नहीं होता है. एजेड पेशेंट में स्नोरिंग मिलती है, इट कैन बी मल्टीफैक्टोरियल, बहुत सारे कारण. इनका टिश्यू बहुत लैक्स हो गया हो बिकॉज ऑफ एजिंग, तो एज वी एज हमारे टिश्यू लैक्स होते हैं, रिलैक्स होते हैं, लूज होते हैं. उसी तरह तलवा भी लूज होता है, which can easily fall back when they sleep. अगर वो सीधा सोएंगे और तलवा गिरेगा, they will snore. More so, मैक्सिमम पेशेंट्स में जो एजिंग होती है, इनकी मोबिलिटी कम हो जाती है, they start gaining weight. So as they gain weight, the tissue start getting more heavier. So tongue में fat deposit होती है, side wall में fat deposit होती है, and that can also contribute to the snoring. और तीसरा, they are usually under the influence of multiple drugs. बहुत सारे ड्रग के इन्फ्लुएंस में होते हैं, जो कि हमारे मसल टोन को, और कुछ मेडिसिन ऐसी है जो मसल टोन को वीक कर सकती है, एंड दैट आल्सो कैन कंट्रीब्यूट टू स्नोरिंग. सो स्नोरिंग इन एजिंग इज फॉर डिफरेंट फैक्टर्स, एंड नो एज इज बार्ड.
ऐसा कोई एज नहीं है जो स्नोरिंग से बाहर हो सके. हमें उसका कारण का पता करना चाहिए, बिकॉज हर एज में स्नोरिंग का कारण अलग होता है और ट्रीटमेंट अलग होती है. Sir, snoring leads to multiple health problems as you covered in your slides. But what is the extent of those health problems? Okay. So the health problem is multiple, innumerous. अगर हम उसको वर्णन करने जाए तो शायद there is a small presentation, हम half an hour बोल सकते हैं कि ये स्नोरिंग क्या क्या हेल्थ प्रॉब्लम कर सकता है. So अगर हम लोग इसको बहुत ब्रीफली कवर करें, so when we start with saying कि अगर पेशेंट ठीक से सो नहीं रहा है और उनकी स्लीप की क्वालिटी बहुत पुअर है, तो पहला काम जो करेगा स्नोरिंग इज अ पुअर क्वालिटी ऑफ लाइफ. तो क्वालिटी ऑफ स्लीप इज पुअर, इसका रिफ्लेक्शन आपको लाइफ में भी मिलेगा. इट विल गिव यू पुअर क्वालिटी ऑफ लाइफ. व्हाट डज इट मीन? इट मीन्स कि आप सारा दिन एक सुस्त रहेंगे, आपका एनर्जी लेवल बहुत लो रहेगा, आप काफी एंग्जियस या डिप्रेशन में रहेंगे, आप काफी आपके एक्टिविटी बहुत स्लो रहेगी, आपके वर्क परफॉर्मेंस में इसका असर दिखाई देगा. इफ देयर आर सो मेनी एग्जांपल्स, देयर आर सो मेनी न्यूज़ कवरेज जहाँ पे एक रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट हैज बीन एट्रीब्यूटेड बिकॉज ऑफ स्लीप एपनिया. बाद में जब इन्वेस्टिगेट किया गया तो पता चला द ड्राइवर वाज स्लीपिंग ऑन द व्हील्स एंड ही इज अ नोन पेशेंट ऑफ स्लीप एपनिया. So these are the small short-term consequences. Long-term, it can affect each and every organ of your body, right from your heart. It can give you hypertension. It can give you a coronary artery disease. It can give you a congestive heart failure. It can give you a myocardial infarction, heart attack. इसके अलावा अगर ब्रेन में देखा जाए, it will give you a memory loss, irritability, behavior changes, even stroke. Sometimes it can cause stroke also. अगर हम इसको untreated रखते हैं तो it can cause so many problems in your lung. आपके ओवरऑल आपके बिहेवियर में भी चेंज आएंगे, आपके आउटलुक में चेंज आएंगे, आपके पर्सनैलिटी में चेंज आएगी. तो दिस इज वन लिथल डिजीज विच इज अ वेरी स्लो किलर. ये ऐसा नहीं है कि आज आपको बीमारी हुई और अगले दिन आपको इसके कॉन्सिक्वेंसेस दिखाई देंगे. इट टेक्स सम टाइम टू कवर इट, यूजुअली इवन फॉर इयर्स. तो मैक्सिमम पेशेंट जो हमारे पास आते हैं, दे यूजुअली स्पेंड सम इयर्स इनटू द डिजीज व्हेन दे आर कमिंग टू अस. तो कहीं ना कहीं वो बीमारी उनको कहीं ना कहीं अफेक्ट कर चुकी है. So ideally, we ask the patient, जहाँ आपको इस तरह के symptom दिखाई दे रहे हैं, you must go to your doctor, physicians, ENT or pulmonologist, and you should investigate it thoroughly whether you are suffering from obstructive sleep apnea or not. So you mentioned that there is a relationship between obesity and snoring. So could weight loss alone resolve those snoring problems? All right, that's a good question. See, snoring and sleep apnea are multifactorial. एक फैक्टर नहीं है. तो ओबेसिटी इज डेफिनेटली अ वेरी वाइटल फैक्टर. सो देयर आर अदर फैक्टर्स आल्सो. तो किसी भी कारण से अगर हम लोग सांस की नली अगर सकड़ी है, टिश्यू बल्की हो गए हैं या टिश्यू लैक्स हो गए हैं, दैट आल्सो कैन कॉज स्नोरिंग. So weight loss is definitely one of the very important armamentarium for our treatment. अगर हम लोग ट्रीटमेंट करते हैं और ट्रीटमेंट का बहुत सारा पहलू देखते हैं, तो अगर हम ओबीस पेशेंट देखते हैं जिनमें स्नोरिंग या स्लीप एपनिया की प्रॉब्लम है, तो वेट लॉस इज डेफिनेटली देयर. चाहे वो वेट लॉस एक्सरसाइज से हो या डाइट कंट्रोल से हो या बैरिएट्रिक सर्जरी से हो, दैट इज अ डिफरेंट चैप्टर. लेकिन वेट लॉस इज मैंडेटरी. लेकिन खाली वेट लॉस से हम इसको कवर नहीं कर पाएंगे. वी हैव टू सी अदर फैक्टर्स आल्सो व्हिच इज कंट्रीब्यूटिंग टू इट. Sir, next question that we have is related to obstructive sleep apnea. Is snoring related to sleep disorder or obstructive sleep apnea? What is the correlation between snoring and sleep apnea? There's a strong relation. The whole talk is basically when I was talking about snoring. जब हम snoring की बात कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वो obstructive sleep apnea की तरफ ही point कर रहा है. तो snoring and obstructive sleep apnea में बहुत गहरा संबंध है. तो किसी भी obstructive sleep apnea का the first and the most primary symptom what we see is loud and strong snoring, loud and regular snoring. तो वो इंसान रोज स्नोर करता है, बहुत तेज स्नोर करता है, और यही हमें सबसे इंपॉर्टेंट सिम्टम मिलती है. बाकी सिम्टम तो हम जब पेशेंट से और जब लीडिंग क्वेश्चन पूछते हैं क्या इनके साथ ऐसा भी होता है, देन दे से यस, ये ऐसा भी होता है. तो स्नोरिंग इज बेसिकली अ रिफ्लेक्शन ऑफ ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया. तो अगर हम ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के पेशेंट को डीपली इवेल्युएट करें तो हमें बहुत सारे सिम्टम्स मिलेंगे जिसमें स्नोरिंग इज वन ऑफ द मोस्ट प्राइमरी और मोस्ट नोन सिम्टम्स. So the next question is coming from our female segment of the audience. You know, there's a conception that women typically do not snore loudly. वो इतना loudly snore नहीं करते हैं. So does that mean they cannot have sleep apnea? Oh, that is a very good question. I must say, this is again a myth. Okay. अगर हम फीमेल्स को इस तरह डिवाइड करते हैं कि प्री मेनोपॉजल और पोस्ट मेनोपॉजल, तो अगर हम वर्ल्ड डाटा और लिटरेचर देखें
तो जो प्री मेनोपॉजल वुमेन्स होती है उनमें स्नोरिंग एंड स्लीप एपनी की टेंडेंसी कम होती है. तो मैक्सिमम लिटरेचर बोलते हैं कि दिस इज मेनली डोमिनेटेड बाय द मेन. तो अगर हम एज ग्रुप 30 to 45 या 48-50 देखें तो उसमें हमारे मैक्सिमम पेशेंट जो स्लीप एपनिया लेके आते हैं आर मेल पेशेंट. बट द होल फिगर एंड द होल एवरीथिंग चेंजेस पोस्ट मेनोपॉजल. तो अगर वर्ल्ड लिटरेचर खोल के देखते हैं तो पोस्ट मेनोपॉजल वुमेन एंड मेन हैव ऑलमोस्ट इक्वल फ्रीक्वेंसी ऑफ हैविंग स्लीप एपनिया, ऑलमोस्ट 1:1. तो अगर प्री मेनोपॉजल की जो फीमेल्स है उनमें डेफिनेटली फीमेल्स में ये प्रॉब्लम कम दिखाई जाती है, और पोस्ट मेनोपॉजल में इट इज ऑलमोस्ट ऑन द सेम लेवल एज द मेन. प्रॉब्लम क्या होती है कि फीमेल्स डू नॉट हैव ए वेरी टिपिकल सिम्टम्स व्हाट द मेल सफर्स फ्रॉम स्लीप एपनिया. तो जैसे हमने मेल में बताया कि फैटिक लग रहा है या एक्सेसिव स्लीपीनेस लग रहा है, जो हमने यहाँ पे पॉइंट किया है, और दे हैव गॉट अ मॉर्निंग हेडेक्स एंड ऑल थिंग्स लाइक दैट. इन कॉन्ट्ररी द फीमेल विल कंप्लेन ऑफ डिप्रेशंस, irritability, anxiety, restless sleep, poor energy level during the daytime, nocturnal cramps. All these things are in favor of sleep apnea in women. तो अगर हम फीमेल्स को में ज्यादातर जो फीमेल्स हमारे पास आती है जिनमें ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया मिलता है, आइदर दे आर हैविंग अ डिजीज कॉल्ड पीसीओडी, पॉलीसिस्टिक ओवरी डिजीज, या फिर दे आर अ पोस्ट मेनोपॉजल, or they are in pregnancy. So these are three most common conditions where the females are suffering from sleep apnea. तो पोस्ट मेनोपॉजल में उतनी ही फ्रीक्वेंसी है जितना एक मेन में है, हमें इनको पिकअप करना पड़ेगा. तो कोई भी फीमेल अगर जिनकी एज 45 से 50 से ऊपर है और इनको काफी एंजाइटी, डिप्रेशन, रेस्टलेस स्लीप, और दिन के समय बहुत इरिटेबिलिटी लग रही है, और क्रैम्प्स आते हैं, और हार्ट बर्न्स होते हैं, दे मस्ट कंसल्ट देयर डॉक्टर टू इवैल्यूएट फॉर स्लीप एपनिया. सर, एक क्वेश्चन आ रहा है ऑन द मेडिकल कंडीशंस. So what are the different medical conditions that can influence the snoring condition? Can they aggravate the snoring condition? Are there any specific medical conditions which can aggravate the snoring condition? Okay, so if I understood your question correctly, I think इसमें सबसे ज्यादा important रहेगा obesity. तो अगर पेशेंट बहुत ज्यादा ओबीज है तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं वो टिश्यू, जो फैट टिश्यू है, वो गले में भी गिरेगा, सॉफ्ट टिश्यू में भी गिरेगी, तलवे में भी गिरेगा, और टंग में भी आएगा. तो ओवरऑल हमारा एयरवे, जिसकी मैं बात कर रहा था, विल बिकम कॉम्प्रोमाइज्ड, और जितना कॉम्प्रोमाइज होगा उतना ही ज्यादा उनको स्नोरिंग होगी. दैट इज वन कंडीशन विच विल इन्फ्लुएंस द स्नोरिंग पैटर्न. सेकंड, इफ द पेशेंट इज स्लीपिंग सुपाइन, अगर हम चित होकर सोते हैं तो ये ग्रेविटी का भी इफेक्ट आता है. उस ग्रेविटी का इफेक्ट से भी हमारे तलवा, हमारा जी पीछे गिर सकता है. दैट ऑल्सो कैन कंट्रीब्यूट टू योर. अच्छा, जिनकी बनावटी दोस्त है, जिनका चीन बहुत छोटा है, और जिनका अंदर की जीभ बहुत मोटी है, या जिनका तलवा बहुत बल्कि है, उनमें भी ये कंडीशन देखने को मिल सकता है. एंड देयर आर सम डिजीजेस जहां पे पेशेंट्स आर ऑन सम मेडिकेशंस व्हिच इज टेंड टू कॉज लिटिल मोर स्लीपीनेस. चाहे वो मेडिसिन डिप्रेशन के लिए दिया गया है, चाहे वो पेशेंट एलर्जी के लिए दिया गया है, जो आपको डीपर स्लीप लेवल ऑफ स्लीप में लेके जा रही है. दैट आल्सो एग्रीवेट योर मसल टोन, and that also decreases your muscle tone, which can aggravate your snoring and sleep apnea. So sir, what are the complications? We have learned ki diabetes, hypertension, obesity, all these conditions snoring can cause. But what are the other complications that snoring may cause apart from these major lifestyle diseases? So as I said, apart from the lifestyle diseases, number one most common what we see is poor quality of life. जैसे आपका quality of sleep is poor, you have got a poor quality of life. तो दिन में you will feel a low energy level, you feel tired, you will not feel energetic, आपका work suffer करेगा. We see a lot of work loss, we see a lot of school loss because of snoring and sleep apnea. We see a lot of occupational related accidents, जहाँ patient machinery में काम कर रहा है and they dozed off, सो गए काम करते अचानक कोई एक्सीडेंट हो गया उसी कारण से. We see a lot of road traffic accident because of this. There is a lot of economic burden. हमारे कहीं ना कहीं इकोनॉमी भी हैम्पर होती है, जहाँ पेशेंट्स स्नोरिंग और स्लीप एपनिया सफर करता है. चाहे वो इकोनॉमिक लॉस टू द एम्प्लॉय हो सकता है, टू द एम्प्लॉयर हो सकता है. अपार्ट फ्रॉम सो मेनी मेडिकल कंडीशन जो आपको बताया गया है कि इट कैन कॉज हार्ट की प्रॉब्लम, लंग्स की प्रॉब्लम. इसके अलावा वी हैव वर्क रिलेटेड लॉस, वी हैव lifestyle changes, we have got quality of life, relations are strained. Relations are strained. The wife doesn't want to share the bed with a bed partner, they want to sleep in the other room. So it has got multi level of implications, right from the lifestyle to your life, to your relations, to your health. So sir, we have learned that
how necessary is it to treat snoring and to to diagnose it at the early at an early stage. But what are the potential consequences? इसके long term effects क्या हो सकते हैं if it is left untreated? These are the conditions which I just said. ये सब conditions है long term consequences of this if left untreated. हमें हार्ट की प्रॉब्लम, शुगर, प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल, थायराइड प्रॉब्लम, so many of lungs प्रॉब्लम, ब्रेन की प्रॉब्लम, अपना कंसंट्रेशन लेवल, अपना मेमोरी फंक्शंस, एवरीथिंग इज गेटिंग अफेक्टेड. ऑल दीज आर लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस. तो इसको ट्रीट करना बहुत इंपॉर्टेंट है. तो जैसे ही यू सी सिम्टम्स, जैसे आपने देखा कि स्नोरिंग हो रही है और आपको डे टाइम सिम्टम्स भी है, यू मस्ट गो टू योर डॉक्टर टू इवेल्युएट. डॉक्टर विल डू अ थोरो क्लिनिकल हिस्ट्री. वो आपसे डिटेल हिस्ट्री लेगा. वो आपको कुछ क्वेश्चनर देगा, जैसे मैंने बताया था. ही विल गिव यू क्वेश्चनर लाइक दिस. मेरे पास करीबन 3-4 क्वेश्चनर्स है जो मैं हर पेशेंट को देता हूँ फिलअप करने के लिए, जहाँ पे इनका स्लीप इवेल्युएशन होती है, जहाँ पे इनको स्नोरिंग इवेल्युएशन होती है, जहाँ इनकी एक्सेसिव डे टाइम स्लीपिनेस इवेल्युएशन होती है. इस तरह इवेल्युएशन के बाद हम एक क्लिनिकल एग्जामिनेशन करते हैं, जहाँ की हम इनकी बनावट देखते हैं कि चिन कितना छोटा है, इनका ये एंगल कैसा है, इनका BMI कितना है, इनका तालू कैसा है, इनके टॉन्सिल की साइज कैसी है, इनके नाक में पेटेंसी है कि नहीं है, नाक ब्लॉक है कि नहीं है. तो इस सारे इवेल्युएशन के बाद हम एक क्लिनिकली कंक्लूड करते हैं कि हाँ, इस पेशेंट को मोस्ट लाइकली स्लीप एपनिया है कि नहीं है. वंस एक बार हमें क्लिनिकली ऑलमोस्ट श्योरिटी हो जाती है, then the next step is we go and prove it. And how do we prove it? We prove it by doing a test called sleep study. तो स्लीप स्टडी का भी बहुत सारे अलग अलग टाइप्स होते हैं. दैट इज लेवल 1 स्टडी, लेवल 3 स्टडी, जहाँ पे हम पेशेंट को होल नाइट एक मशीन बना कर रखते हैं, जहाँ पे बहुत सारे वायर्स होते हैं जो कि मशीन से कनेक्टेड रहती है. वो सारे मशीन के तार पेशेंट के सारे बॉडी का पैरामीटर्स नोट करती है ड्यूरिंग स्लीप. तो वो किस करवट सो रहा है और कितना खराटे ले रहा है और कितना जोर खराटे आ रहे हैं और कितना सांस की नली बंद हुई और कितने बार बंद हुई, ऑक्सीजन कितना ड्रॉप किया, ये सारे पैरामीटर्स का रिकॉर्ड हो जाता है. एंड बेस्ड ऑन दैट वी गेट ए रिपोर्ट. रिपोर्ट देखने के बाद वी कम टू अ कंक्लूजन कि हाँ, पेशेंट को स्लीप एपनिया है. नाउ स्लीप एपनिया है तो द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट व्हाट वी डू इज गो फॉर द ट्रीटमेंट पार्ट. जो आपने पूछा कि ट्रीटमेंट हम कैसे स्टार्ट करते हैं, तो ट्रीटमेंट के लिए द फर्स्ट थिंग वी डू इज गो फॉर अ सीपैप ट्रायल. सीपैप क्या होती है? एक मशीन होती है जो हम पेशेंट को एक ट्रायल बेसिस पे देते हैं, 2-3 दिन पहनाते हैं एंड सी कि वो पेशेंट को रिलीफ मिला कि नहीं. तो सीपैप इज बेसिकली अ कंटीन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर. तो यहाँ एक मास्क की तरह रहेगा, एक पाइप रहेगी और एक मशीन से कनेक्टेड है. जैसे ही आपकी सांस की नली ब्लॉक होती है, मशीन ऑटोमेटिकली एयर पुश करता है जिससे कि आपकी सांस की नली खुली रहे. तो ये एक मॉडलिटी ऑफ ट्रीटमेंट है विच इज द गोल्ड स्टैंडर्ड. और क्या मॉडलिटीज आती है? तो देयर आर सम लाइफस्टाइल चेंजेस. पेशेंट अगर ओबीज है, वेट लॉस कीजिए. नाक बंद है तो नाक खोलिए. नाक खोलने के लिए मेडिकेशंस है, एलर्जी का स्प्रेज है, सर्जरीज है टू करेक्ट द नोज बोन, सर्जरीज है टू रिमूव द एडेनोइड इन चिल्ड्रन. बच्चों में होता है तो हम टॉन्सिल एडेनोइड हटाते हैं. बड़ों में होता है तो हम पहले सीपैप ट्रायल करके देखते हैं. इफ दे आर वेल विद द सीपैप, गुड इनफ. इफ दे आर नॉट वेल, देन वी हैव सर्जरीज. So there are so many different types of protocols based on the patients, what we are getting the patients. It has to be custom made. हमें क्या मिल रहा है, हम custom made patient को offer करते हैं. Right. So sir, एक क्वेश्चन आपने जो आ रहा था वो आपने already address कर दिया. What are the medical options available to treat snoring? I think you have just covered it. I will just add few points to it. So medical aspect अगर हम लोग cover करते हैं तो we start with the lifestyle changes. तो हम लोग बोलते हैं कि आप सीधा मत सोइए, आप करवट लेकर सोइए. अगर आप ओबीज है तो वेट लॉस कीजिए. आप खाना खाने के 2 घंटे बाद सोने जाइए. आप अपने हेड के एंड को थोड़ा एलिवेट रखिए. आप अपने नोज को खुला रखिए बाय मींस ऑफ एलर्जी स्प्रेज और सी योर डॉक्टर एंड करेक्ट इट. अगर आप कोई अल्कोहल लेते हैं तो आइडियली अल्कोहल शुड बी अवॉइडेड, स्मोकिंग शुड बी अवॉइडेड. फिर भी अगर किसी पेशेंट को किसी इंसान को अल्कोहल लेना ही है तो शुड बी 3 to 4 hours बिफोर गोइंग टू बेड. और इसके अलावा ये हुआ बेसिक लाइफस्टाइल लाइफस्टाइल चेंजेस. तो फिर मेडिसिन में नेजल स्प्रेज आते हैं. there are few exercises what we can do to increase the muscle tone. तो हम तालू का मसल टोन को बढ़ाने के लिए कुछ एक्सरसाइजेस हैं जो कि इजीली अवेलेबल ऑन द नेट. दे कैन गो टू माय वेब पेज, वहां पे इनको कुछ एक्सरसाइजेस मिल जाएंगे जहाँ कि वो करने से पेशेंट को मसल टोन इंप्रूव होती है. तो दिस इज बेसिकली इन नटशेल अबाउट द मेडिकल पार्ट. Sir, one last question for the session is that we are all going back to our roots during these unprecedented times. So will yoga or pranayam resolve my snoring issues? Okay, wonderful. So yoga and pranayam is wonderful. So abhi aaj ke din mein covid time, everybody is into yoga and pranayam and healthy lifestyle. सात्विक जीवन में आ गए हैं. हम खाने से ज्यादा विटामिन्स खा रहे हैं. हम अपने इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए जो कर सकते थे. A good sleep is one of the very important pillar of our health. तो अगर इंसान अच्छा सोएगा नहीं तो इसकी इम्यूनिटी डाउन होगी. तो यू आर मोर प्रोन टू इट, मोर प्रोन टू गेट एनी वायरल इन्फेक्शंस.
So yoga and pranayam का definitely role है, but to a very limited way. तो अगर पेशेंट को ओनली स्नोरिंग है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं प्राइमरी स्नोरिंग, या बहुत ही माइल्ड स्लीप एपनिया है, वहाँ मसल के टोन को इंक्रीज करने के लिए वी कैन डू ऑल दिस एक्सरसाइजेस टू इंप्रूव द मसल टोन. तो देयर इज अ लॉन्ग लिस्ट ऑफ मायो फंक्शनल थेरेपी बोलते हैं उसको, जहाँ पे हम लोग कुछ एक्सरसाइज करते हैं मुंह के अंदर, तालू के अंदर, उसके मसल टोन बढ़ाने के लिए. उसी तरह योगा का भी रोल है, उसी तरह प्राणायाम का भी रोल है. So I just said it's a multifactorial disease. वहाँ खाली एक चीज काम नहीं करता है, वहाँ में मल्टीपल चीज को एड्रेस करना पड़ती है, चाहे वो मसल टोन हो या वेट हो या फिर बनावटी दोष हो. So thank you so much for taking the time to address these questions, Dr. Uttam. A very enlightening session, to say the least, a very informative one, if I may add. To our viewers, we hope that we could cover all your concerns related to snoring. For any other health-related queries, please do reach out to a specialist doctor near you. Librate is also here to convey true and authentic information related to snoring to all of its users. For further updates, stay connected with Librate. Thank you for today. Thank you, Dr. Uttam. Thank you, Manish. Again, thank you to all our viewers and participants. I'm sure that this session, though very small one, will be useful to you to understand about the whole myths which is related to snoring and sleep apnea. So thank you again, the team Librate and team Philips, to giving this platform for all these patients to understand about the nuisances of snoring. Thank you, one and all. Thank you, sir. Thank you.